मियाँ बीवी के इख्तलाफात, मनपसंद शादी, बच्चों के रिश्ते ना होना, कारोबारी बंदिश, औलाद की नाफरमानी, बिरोने मुल्क सफर, बे औलादी, तलाक का मसला, तालीमी मसाइल और दीगर तमाम मसाइल जिनकी वजह से आप परेशान हैं। जिंदगी के तमाम मसाइल में यकीनी कामयाबी, जिनका मन चाहे घर बैठे आजमाएं। पूरी उम्मीद और यकीन कामिल के साथ राब्ता करें। घर बैठे सिर्फ एक फोन पर अपने मसाइल का हल पाएं। घर बैठे खुशियों का इंतजार मत करें, अपनी जिंदगी के अंधेरों को उजालों में बदलें। पीरजादा रहमान शाह 00923004109092